जय श्री राम। जय जय श्री राम। विगत विषाद निषाद पति सबहि बढ़ाई उछाल। सुमिरि राम मांग्यो तुरत तरकस धनुष सुनाऊं। इस प्रकार श्री राम जी के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और उस सबका उत्साह बढ़ाकर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकश धनुष और कवच मांगा। बेगहु भाइयों सजहु संजोऊ, सुनी रजाई कदराई न कोऊ। अलहीनाथ सब कहीं सहर्षा, एक बढ़ावही करशा। उसने कहा, हे भाइयों जल्दी करो और सब सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ बोल उठे, हे नाथ बहुत अच्छा, और आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुचैरारी। सुमिरि राम पद पंकज पनहि, हाथी बांधी चढ़ाई धन। निषाद राज को जोहार कर करके सब निषाद चले। सभी बड़े सूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की जूतियों का स्मरण करके उन्होंने हाथियां छोटे छोटे तरकस बांधकर धनुइयों छोटे छोटे धनुषों पर प्रत्यंचा चढ़ाई। अंगरी पहिरी उड़ी सिर धरही, हरसा बांश शैल सम करही। एक कुशल अति ओढ़न खाड़े, कूदहि गगन मनहु छति छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं और फर से भाले तथा बर्छों को सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के वार को रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद उछल रहे हैं। निज निज साजु सजा समाजु बनाई, गुहुराउत ही जोहारे जाई। देखी सुभट सब लायक जाने, लय लय नाम सकल सन्माने। अपना साज समाज लड़ाई का समान और दल बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राजगुरु को जोहार की। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम ले लेकर सबका सम्मान किया। भाई हुलावहु धोख जनी, आजु काज बड़ मोही। सुनि सरोस बोले सुभट, वीर अधीर न होई। उसने कहा, हे भाइयों धोखा न लाना अर्थात मरने से न घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहि कटकु बिनु भट बिनु घोरे। जीवत पाऊ ना पाछे धरही, रुंड मुंड मैंने दिन करही। हे नाथ श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पांव ना रखेंगे, जीते जी पांव पीछे ना रखेंगे। पृथ्वी को रुंड मुंडमयी कर देंगे, सिरों और धड़ों से छा देंगे। दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहू बजाऊ जुझाऊ ढोलू। इतना कहत छीक भई बाए, कहू सुगने खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों को बढ़िया दल देखकर कहा, जुझाओ लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर छींक हुई। शकुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर हैं,
जीत होगी। बुढ़ुए को कह सगुन बिचारी, भरत ही मिलिए ना कोई है रारी। राम ही भरत मनावन जाही, सगुन कहीं यस विग्रह नाही। एक बूढ़े ने शकुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। सोनी गुह कह नीति कह बूढ़ा, सहसा करी पछताहि विमूढ़ा। भरत शुभाऊ सीलु बिनु पूझे, बड़ी हित हानि जान बिनु जूझे। यह सुनकर निषाद राजगुरु ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है। जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बहुत बड़ी हानि है। गहु घाट भट समिट सब, लेउ मरम मिल जाई। बूझी मित्र अरि मध्य गति, अस तब करियो आई। अतएव हे वीरों, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार बंद करूंगा। लख भूषण हूँ सुभाए सुहाए, पैरू प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कहीं भेंट संजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मांगे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूंगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल, पक्षी और हिरन मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भारी हारन आने। मिलन साजु सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल शगुन शुभ पाए। हार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के हार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। देखी दूरी ते कहे निज नाम, कीन्ह मुनि सही दंड प्रणाम। जानी राम प्रिय दीन असीसा, हरत ही कहूँ बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर ही से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा, यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनी संदनु त्यागा, चले उतरी उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुहूँ नाव सुनाई, कीन्ह जोहारू माथ महिलाई। यह श्री राम जी का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमंगते हुए चले। निषाद राजगुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखित ही भरत लीन उरलाई। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेम हृदय समाई। दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरतु ताहि अति प्रीति, लोग सिहाही प्रेम कै रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहित ही बरसहि फूला। भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं।
प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्षा पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की धुन करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब हाथ ही नीचा, जासु छा छुई देई सींचा। यही भारी अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। वे कहते हैं जो लोग और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटाकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेमवश शरीर में उल्कावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। राम राम कही जे जमुहाही, नहीं न पाप पुंज समुहाही। यह तो राम लाई उर्लीना, कुल समेत जगु पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जम्हाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते, फिर इस भू को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। करम नास जलू सुर सर परई, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरई। उल्टा नाम जपत जगु जान, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्मा के समान हो गए। जय श्री राम, जय जय श्री राम।